हेलो दोस्तों, ये वाला वीडियो में पूरा देखिएगा। मैं आपसे प्लीज़ रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, दिल से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, प्लीज़ पूरा दिखेगा। मेरे गांव में बाढ़ आई हुई है, मैं चाहता हूँ पूरी सिचुएशन को देखें। मैंने पूरा सिचुएशन को कवर किया है और यहाँ पे लोगों को खाने की भी दिक्कत है, तो प्लीज़ पूरा वीडियो देखना। कि मैं चाहता हूँ पूरा वीडियो देखें। अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक करना, अगर पसंद नहीं आता है तो डिसलाइक करना। मैं खुद चाहता हूँ कि आप वीडियो को डिसलाइक करें। तो अभी बारिश आ रही है, तो वीडियो पूरा देखना और कमेंट में बताना अपनी राय। तो वीडियो शुरू करते हैं। तो भाई आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि मेरे गांव में कितनी पानी लगी है और चारों तरफ पानी से भर चुका है और बहुत दिनों से लाइट नहीं आ रही है। कितने दिन से लाइट नहीं आ रही है? लगभग 20 दिनों से। नियर अबाउट 20 दिन मान के चलिए कि 20 दिनों से लाइट नहीं आ रही है। मुझे आए हुए कम से कम 7-8 दिन हो गए और 7-8 दिन से लाइट नहीं आ रही है। इतनी दिक्कतें हैं यहाँ पे चारों तरफ लोगों को कि क्या बताऊँ। अभी मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ कि कितनी यहाँ पे दिक्कत है और कितना पानी लगा हुआ है। मेरे चारों तरफ पानी लग रहा है, इधर भी पानी लगा हुआ है, इधर भी पानी लगा हुआ है और इधर भी पानी लगा हुआ है। तो चारों तरफ पानी लगा हुआ है। मैं आप लोगों को शो करूँगा। और यहाँ तक जो पावर हाउस है यहाँ पे, उसके अंदर भी कमर तक पानी लगा हुआ है। इसके अंदर लाइट यहाँ पे पूरी ठप है और लोग हैं इतना एडिक्टिव हो चुके हैं मोबाइल को लेके कि लोग को ज़्यादा दिक्कत हो रही है यहाँ पे नेटवर्क प्रॉब्लम में। और थोड़ा पानी के अंदर चलते हैं, फिर आप लोगों को शो करता हूँ मैं। अभी मैं यहाँ से उस पेड़ के उस पार जाऊँगा और इसी पे चल कर जाना है। थोड़ा सा दिक्कत है तो मे बी हम पार हो जाए, नहीं तो मोबाइल गिर गई तो बहुत दिक्कत होने वाली है। तो ये लीजिए, थोड़ा सा गांव का एक्सपीरियंस है इसलिए मैं आ गया बीच में। ये सब लड़के खड़े होकर मेरे को देख रहे हैं सब, मैं वीडियो बना रहा हूँ तो इनके लिए awkward फील हो रहा होगा कि ये भैया क्या कर रहे हैं। देखो पेड़ के बीच में खड़ा हूँ और चारों तरफ पानी लगी हुई है और मैं इधर से आया हूँ बीच में किसी भी तरह का। थोड़ा सा गाँव का एक्सपीरियंस है, इधर खेले कूदे हैं तो अपन को पता है कि कैसे पेड़ पे चढ़ा आता है। और उधर वो खड़े होके हंस रहे हैं सब, ये सब लड़के मेरे को देख रहे हैं भैया कैसा वीडियो बना रहे हैं। तो यार इतनी दिक्कत हो रही है ना कि अब इतना पानी लगा हुआ है कि लोग के खेत डूब गए हैं। तो अब एक तरह से समझो कि ये लोग बाढ़ पीड़ित ही हैं। अब किसी का बहुत कम खेती है, किसी का ज़्यादा खेती है, फिर भी सभी लोगों का बुड़ चुका है। तो ये दिक्कत हो रही है कि किसी को खाने को नहीं मिलेगा। अब लोग खरीद कर खाएंगे। अब गरीब आदमी अब कैसे जीता है। और सरकार भी देगी कि 1000 रुपये, 1500 रुपये, 2000 रुपये देती है, तो 6 महीने साल भर कैसे खाएंगे वो वही जानते हैं कि कैसे लोग काटते हैं गाँव में। गाँव की लाइफ ही बहुत ही स्ट्रगल टाइप होती है कि लोग कितना स्ट्रगल करते हैं यहाँ पे। तो भाई अभी मैं आप लोग को दोस्तों से मिला रहा हूँ जो बहुत ही जिगरी हैं। बचपन से इसके साथ रहा हूँ, घुमा हूँ, खेला हूँ, पढ़ा हूँ। तो ये दोनों देख लो, अनूप भाई और विवेक भाई, ये लोग। अब इनसे पूछते हैं कि इनको क्या दिक्कत हुई है। अब अपने टर्म में ये लोग एक्सप्लेन करेंगे कि इन्हें क्या क्या प्रॉब्लम फेस करना पड़ा है बारिश में। तो बता भाई। देखिए, सबसे पहले आप लोग को हमारा नमस्कार। और अभी हम जो प्रॉब्लम जो हमारे सामने क्रिएट पड़ा है, मतलब हम बता देना चाहते हैं कि आप हमारी दाढ़ी देख के अंदाजा लगा सकते हैं कि हमारा ट्रिमर मशीन चार्ज नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से आज तक के इतिहास में सबसे बड़ा अगर बड़ा है दाढ़ी तो वो मेरा आज का इस समय का युग है। और आप अभी तो मड़ी भाई ने दिखाया पूरे, मतलब हमारे गांव के बगल में एक तालाब है, बहुत बड़ा सा तालाब है, पूरा पानी लगा है। और जो मेन रोड है, हाईवे जो गोरखपुर से देवरिया को टच करता है, उस पर लगभग 4-5 अपने तो बिस्ता ऊपर फ्लो हो रहा है वहाँ से। और बता। और वहाँ पे मतलब काफी लोगों को काफी दिक्कत हो रहा है, काफी दिक्कत हो रही है, क्योंकि जो हाईवे है गोरखपुर देवरिया रोड, उस पे भी उसके ऊपर से पानी है। पूरे गोरखपुर देवरिया रोड में केवल हमारे ही गांव है जिसके सामने से पानी जा रहा है, तो उस पे भी एक्सीडेंट होने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। लोग संभल के जा रहे हैं, बहुत दूरी तक पानी फ्लो कर रहा है, एक तरफ से दूसरी तरफ। तो ये भी बहुत दिक्कत हो रही है यहाँ पे। और भाई देवरिया रहता है, मैं यहाँ पे क्लिप डाल दूंगा, इसका घर डूब गया है देवरिया में। इतनी दिक्कत है, जो लोग वहाँ से उठ के गाँव आए हैं, जो लोग गाँव से शहर में शिफ्ट हुए हैं, उन लोगों की मैं बात कर रहा हूँ। वो लोग वापस गाँव आ चुके हैं जो देवरिया से। तो भाई एक एग्जाम्पल है भाई कि कितनी पानी यहाँ पे। तो भाई ये वाला देखो, पूरा 40 तक पानी लगा हुआ है चारों तरफ। इतना पानी लगा हुआ है कि लोग परेशान हैं यहाँ पे। पूरे खेत डूब चुका है। अब किसी का यहाँ पे चावल नहीं होगा, अब लोग सब खरीद कर खाएंगे। तो किसी का भी अब धान नहीं होने वाला है, गिर न जाए।
पानी में हम खड़े हैं, देख लो भाई चारों तरफ हालत पूरी पंचर है। और इसीलिए वीडियो नहीं आ रही थी, तो मैंने वीडियो बहुत पहले शूट की थी, लेकिन वीडियो नहीं आ रही है क्योंकि बहुत ज़्यादा लाइट की प्रॉब्लम है। अभी देखो अभी 5-7 दिन लगेंगे पूरा पानी निकलते हुए। वो आगे हाईवे है, उससे भी इधर से पानी उस तरफ जा रहा है क्योंकि हाईवे की पे पानी की फ्लो बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से चारों तरफ पानी घुस गया है। मैं चल नहीं पा रहा हूँ। तो अभी मैं अपने खेत की तरफ भी दिखाऊंगा आपको कि कितना पानी लगा हुआ है, कि बहुत लोगों के घर में भी पानी घुस चुका है, इसलिए थोड़ी हमें दिक्कत है। थोड़ी बताया ना आपको, बहुत पहले बताया था कि अभी गांव की लाइफ बहुत ही स्ट्रगल होती है, यहाँ के लोग बहुत ही मेहनत करते हैं फिर भी भूखे मरते हैं। तो कहने को तो देश किसान प्रधान देश है, बट यहाँ पे किसान भूखे मरते हैं, ये एक सत्य है जो एक्सेप्ट करना पड़ता है लोगों को, हमें भी। तो हम तो भाई किसान के एक लड़के हैं, तो हमें पता है कि लोग यहाँ पे कितनी मेहनत करते हैं और हमने कितनी की है अपने समय में। तो अभी तो पढ़ लिख लिए हैं तो थोड़ा बहुत हम लोग बाहर भी देख रहे हैं, लेकिन यहाँ के लोग बहुत ही स्ट्रगल करते हैं एक जीवन यापन के लिए, कि 2 वक्त की रोटी मिल जाए यहाँ पे लोगों को, उसके लिए लोग बहुत मेहनत करते हैं यहाँ पे। तो भाई अभी इसके बाद जो वीडियो बनेगी, क्योंकि शाम हो चुकी है तो घर के लोग आने नहीं दे रहे क्योंकि भाई पानी बहुत ज़्यादा लगा हुआ है, तो इसलिए कि अभी मैं अपने खेत में कल जाऊँगा, दिखाऊँगा आपको। उधर तो बहुत ज़्यादा पानी लगा हुआ है, बहुत ज़्यादा पानी, रोड के ऊपर से पानी बह रहा है, खेत पूरा डूबा हुआ है। और बहुत लोगों के घर में उस टाइम उधर दूसरी तरफ घर में भी पानी घुस चुकी है लोगों के। तो कल मिलते हैं आपसे सुबह मॉर्निंग में। अभी सुबह के नियर अबाउट 6:20 हो रहे हैं, और मैं अपने बताया था आपको कि मैं दूसरी साइड आऊँगा आपको गाँव दिखाने के लिए। तो ये बहुत ही सैड है यार, तो क्या दिखाएं, बहुत ही अच्छा नहीं लग रहा है बताते हुए। ये देखो यार मेरे धान का बीज है पूरा डूब गया है, बहुत ज़्यादा। मैं भी रोड पे खड़ा हूँ अभी, तब भी मेरे को बहुत पानी है अंदर, बहुत ज़्यादा पानी है, हालत पूरी खराब है, बहुत बेकार लग रहा है। पूरा खेत डूब गया है, पूरा खेत डूब गया है, अच्छा नहीं लग रहा है। इसमें सांप भी हो सकते हैं, मुझे मन नहीं कर रहा है वीडियो बनाने का यार, बहुत बेकार लग रहा है। बहुत ज़्यादा पानी है, इधर तो बहुत ज़्यादा होगा, इधर गड्ढा, इधर अरे नहीं जा रहे, बहुत बेकार लग रहा है यार, मन नहीं कर रहा है बनाने का, पूरा खेत डूब गया है। पापा आए थे बता रहे थे यार कि जाना नहीं, अच्छा नहीं लगेगा। खुद आते थे ऐसे देख के चले जाते थे। वो पूरा रोड भरा हुआ था, पूरा रोड, बहुत लोग के घर के अंदर पानी लगा था। अभी तो 4 दिन हो गए बारिश बंद है, तब जाके मतलब कुछ राहत है, वरना कुछ भी राहत नहीं था, बहुत ज़्यादा पानी लगा हुआ था। अभी 4 दिन से पानी बंद है। देखो ये मेरा यहाँ पे कुआं है, मेरा ही है, तो ये भी डूब गया है। अभी चल के देखते हैं कितना पानी है इसमें। डर ये है कि थोड़ा सा हल्का हल्का कहीं पे भी हल्का सा पानी निकल गया, हल्का हल्का ऊपर किसी ऊंचे जगह पे, तो वहाँ पे सांप हो सकते हैं। तो मैं डर रहा हूँ कहीं पे वो सब होना, नहीं तो मुझे भागने में भी दिक्कत होगी, कितनी हालत ख़राब है। तो बच के थोड़ा सा ओफ, तो भी देखो पूरे चारों तरफ पानी लगा हुआ है। ये मेरा खेत है, बहुत ज़्यादा पानी है इसमें, बहुत ज़्यादा पानी है, मेरी कमर तक पानी आ जाएगा अगर मैं इसे नापूँ तो। ये बहुत ज़्यादा ऊंचा है, तब इस पर खड़ा हूँ मैं। ये पोखरा, ये कुआं है, पूरा ऊपर तक भरा हुआ है, ये देखियो पूरा ऊपर तक भरा पड़ा है, बहुत बेकार लग रहा है। मैं इस वीडियो को यहीं पे समाप्त कर रहा हूँ, मेरे को खुद अच्छा नहीं लग रहा है। तो अब ये वीडियो तो अच्छा नहीं बना होगा यार, मतलब मैं जानता हूँ, मुझे खुद बुरा लग रहा है। तो इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं यार, खरीद कर खाना पड़ेगा लोगों को, ये है इस बार। तो इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूँ। होपफुली मे भी आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो यार लाइक कर देना, अगर आप नए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर देना। अभी तो मैं यहीं पे 10-15 मिनट रहूँगा, थोड़ा सा और बुरा फील कर लूँ कि थोड़ा सा, तो एक ओके बाय, सी यू, मिलते भी किसी अच्छी वीडियो के साथ। ये सैड वाला वीडियो नहीं बनाएंगे। तो ये पानी घुस कर दिखाते तुम लोग को यार, हम थोड़ा, कोई है नहीं ना पकड़ने वाला। एक सेकंड, बहुत ज़्यादा पानी है, कमर से थोड़ा सा कम, हल्का सा
नहीं दिखाते हैं यार, सॉरी भाई। तो जाने दो, हटाओ, कुछ हो जाएगा मेरे को। मिलते किसी अच्छे वीडियो के साथ, तब तक के लिए स्टे फिट, स्टे स्माइल, कीप लविंग। आज तक इतना पानी कभी मतलब हमारे यहाँ लगा नहीं था। ये पापा बता रहे थे कि 1998 में ऐसा बारिश आया था कि बहुत ज़्यादा पानी लगा हुआ था, ऊपर से पानी बह रहा था। तो मैंने वीडियो पूरा एडिट कर दिया है। अब वीडियो कब जाएगी मुझे कोई आइडिया नहीं है, क्योंकि लाइट अभी आ नहीं रही है, पानी अभी बंद हो चुका है। लेकिन धीरे धीरे अब पानी पूरा कम होगा तब जाके लाइट आएगी। तो होपफुली वीडियो पसंद आएगी आप लोग को, और अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक करना और सब्सक्राइब करना चैनल को। देखो कैसा कब जाता है कुछ आइडिया नहीं है, लाइट ही नहीं है कई दिनों से। आज 20 दिन नियर अबाउट हो चुके हैं और लाइट का कुछ आइडिया नहीं है। ओके, फिर मिलते हैं फिर किसी अच्छे वीडियो के साथ।